गाइस तो फाइनली पहुंच चुके हैं प्लेन के बाहर। और देखो ये प्लेन हमने बुक किया आज पूरा। भाई कितना मस्त लग रहा है ना। और देखो बच्चों ने लाइन भी लगा ली है अंदर जाने के लिए। बच्चे एक्साइटेड है, बच्चे बहुत एक्साइटेड है अंदर जाने के लिए प्लेन में। गाइस तो बच्चे बहुत खुश हैं, फाइनली प्लेन की तरफ जा रहे हैं। पहली बार प्लेन देखा इन्होंने और पहली बार प्लेन में बैठने भी वाले हैं। बहुत ज्यादा एक्साइटेड है बच्चे, बार बार पूछ रहे हैं दीदी कब जाएंगे, दीदी कब जाएंगे। सारे बच्चे भी जा रहे हैं अभी अंदर प्लेन में। तो चलो बच्चे जा चुके हैं, अब हम भी चलते हैं अंदर। बच्चों को बोलो कहीं भी बैठ जाओ, सारी विंडो सीट, सभी विंडो सीट पे बैठ रहे हैं। भाई मजा आने वाला है, सिर्फ बच्चे और हम में पूरी फ्लाइट में। अभी मत खाओ, पहले भूख लगी है जब खाना। अभी नहीं लग रही भूख? आज उन्हें वो बेल्ट लगाना बता रहे थे, बेल्ट पूछ रहे हैं।